तो गाइस, आज मैं बताऊंगा आपको, आप लोगों को बहुत ही बेहतरीन तरीका घास से पंछियों की आवाज़ कैसे निकालें, जो कि आप लोगों को किसी ने नहीं बताया होगा। तो चलिए, एक आप लोग ऐसे घास लीजिए, ठीक है, चिकनी सी, और इसको ऐसे पकड़ लीजिए उंगली से, ठीक है। ऐसे पकड़ के और फिर देखिए गाइस, कैसी आवाज़ निकली। तो आप बताना भाई कमेंट में, और नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ठीक है, बाय।